ये लड़का सिलेंडर की पाइप काट देता है, तभी सारे चूल्हे बंद हो जाते हैं। तो ये वेटर जाकर मैनेजर से कहता है, मैनेजर साहब मुझे लगता है फिर से सिलेंडर खत्म हो गए। मैनेजर कहता है कल ही तो नया लगवाया था। तभी ये लड़का आकर कहता है वहाँ पर भी सारे चूल्हे बंद हो गए। तो मैनेजर कहता है चलो चल के देख लेते हैं। तभी एक करोड़पति आदमी वहाँ पर खाना खाने आता है। तब मैनेजर कहता है इस आदमी को हमारा होटल हर हाल में पसंद आना चाहिए। फिर लड़का जाकर सिलेंडर ठीक कर देता है और उस करोड़पति आदमी के पास आता है। तो वो आदमी उससे अच्छा सा खाना बनाने के लिए बोलता है। तब वो लड़का इसके लिए अच्छा सा खाना बनाकर लाता है, पर आदमी को वो पसंद नहीं आता। फिर वो लड़का उसके लिए अपनी होटल की सबसे अच्छा खाना बनाकर ले आता है, पर इसे वो भी पसंद नहीं आता। मैनेजर कहता है अगर उसको ये खाना भी पसंद नहीं आया तो मैं तुझे नौकरी से निकाल दूंगा। फिर लड़का गुस्से में आकर इस चिकन के अंदर चूहे मारने वाली दवा डाल देता है और उस करोड़पति आदमी के पास ले आता है। लेकिन अब जो हुआ उसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में 5 बार आई लव मॉम जरूर लिखना। आदमी को वो भी खाना पसंद नहीं आता, तब मैनेजर ही खा लेता है। तभी वो लड़का आकर बताता है, फिर तो मैनेजर उसको बहुत मार